देखो, यह मूर्ख औरत जंगल के तालाब में जहर मिला देती है, जिससे तालाब की सारी मछलियां मर जाती हैं। तभी तालाब के पास एक बंदर पानी पीने के लिए आता है, जहां वह देखता है कि तालाब की सारी मछलियां मृत अवस्था में पड़ी हैं। बंदर उसी वक्त समझ जाता है कि तालाब के पानी में जहर है। फिर बंदर सभी मछलियों को बचाने के बारे में सोचता है और फिर बंदर बिना रुके सीधा हनुमान जी के प्राचीन मंदिर की तरफ जाता है। मंदिर पहुंचकर बंदर प्रांगण में बैठकर तपस्या करने लगता है। कुछ समय बाद बंदर की सच्ची भक्ति देखकर हनुमान जी प्रकट हो जाते हैं और जब बंदर उन्हें सारी बात बताता है तो बंदर की बात सुनकर हनुमान जी मरी हुई मछलियों के पास जाते हैं और अपनी दिव्य शक्तियों से तालाब के सारे जहर को खत्म कर देते हैं और सारी मछलियों को पूर्ण रूप से जीवित कर देते हैं। लेकिन फिर भी किसी ने हनुमान जी की इस महान लीला को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।